जय श्री राम। लक्ष्मण देखो मोरे गण नाचत भारत पे की गृह तीरथ हरस जस विष्णु भगत गहु देखी लखन सिया रामचंद्र की जय। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे वैराग में अनुरक्त ग्रस्त किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होता है। घन घमंड नभ गरजित घोरा प्रियाहीन डरपत मन मोरा दामिनी दमक रहन घन माही खल गए बीते जथा तिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिय सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की सी चमक बादलों में ठहरती नहीं है, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरस ही जलद भूमि निहराई जथा न वही बुध विद्या पाए। बूध अगात सहाय गिरि कैसे खल के बचन संत सहज से। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतर कर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्ट के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भरे चली तोराई जद थोर हुदन खलई तराई। भूमि पर ढाबर पानी जन जीव ही माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तुड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े ही धन से दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गदला हो गया, जैसे शुद्ध जीव माया से लिपट गई हो। समेटी समेटी जल भर ही तालाबा जिमें गुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि मोह जाई हो चल जिमे जीव हरि पाई। जल एकत्र हो कर तालाब में भर रहे हैं, जैसे सद्गुण एक एक करके सज्जनों के पास ले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर रह जाता है, जैसे जीव श्री हरि के पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाते हैं। हरित भूमि दृढ़ संकुल समझ पर ही नहीं पंत। जिमि पाखंड बांधते गुप्त हो सदग्रंथ लखन सिया रामचंद्र की जय। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई, जिस रास्ते समझ में नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई वेद पढ़ई जनु बटु समुदायी। नव पल्लव भय बिटप अनेका साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे सुशोभित हो गए, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। हरक जवास पात बिनु भयऊँ जस सुराज खल उद्यम गयऊँ। खोजत कतहु मिलहि नहीं दूरी करहि क्रोध जिमि धर्महि दूरी। मदार और जावासा बिना ही पत्ते के हो गए हैं, उनके पत्ते झड़ गए हैं, जैसे शेष राज में दुष्टों का उद्यम जाता रहता है, उनकी एक भी नहीं चलती। धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती, जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोहमही कैसी उपकारी कै संपत्ति जैसी। निस तम घन कज्ञोत विराजा जनुदम्ब निकर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसे शोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दम्भियों का समाज आज उठा हो। महाविश्व चली फूट की यारी जिमे स्वतंत्र भय वीर गही नारी। कृषि दिवा रही चतुर किसाना जिमे बुध तजहि मोहि मदमाना। भारी वर्षा से खेत की क्यारियाँ फूट चली है, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेत को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं, जैसे विद्वान लोग मोह मद और मन का त्याग कर देते हैं। देख यति चक्रवाक नाही कल ही पाई जिमि धर्म पराही। ऊसर बर सहित नहीं जामा जिमि हरिजन ही उपजन कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर वर्षा होती है पर वहाँ घास तक नहीं उगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जहाँ तहाँ रहे पथिक रखिताना जिमि इंद्र ही जस गण उपजैना ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उस तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कबहु प्रबल बहु मारुत जहाँ तहाँ मेघ बिलाई। जिमि कपूत कै उपजय कुल सधर्म नसाही। लखन सिया रामचंद्र की जय। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं, जैसे कुपुत्र के उत्पन्न
होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस मन निबिड़ितम कबहु प्रकट पतंग मैंने सही उपजई ज्ञान जिमी पाई कुसंग सुसंग लखन सिया रामचंद्र की जय। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाता है। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। बरसा विगत शरद ऋतु आई लक्ष्मण देखऊं परम सुभाई फूले काश सकल मही छाई जनु बरसा कृत प्रकट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई मानो वर्षा ऋतु ने काश रूपी सफेद बालों को के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अस्थि पंथ जल सोसा निमिलो वही सो सही संतोषा सरिता सर निर्मल जल सोहा संत हृदय जसगत मद मोहा। अगस्त के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया है। जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसे शोभा पा रहा है जैसे मदर मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सूख सरित सर पानी ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी जान जानी शरद ऋतु खंजन आए पाई समय जिमि शकित सुहाई। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए जैसे समय पाकर सुंदर सुखित आ जाते हैं पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंकन रेणु सोहो धरनी नीति निपुण निपके जस करनी जल संकोच विकल भई मीना बुध कुटुम्ब जिमि धनहीना। न कीचड़ है न धूल है इसे धरती निर्मल होकर ऐसे शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल कम होने से जलने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होते हैं। बिनुधन निर्मल सो आकाशा हरिजन एव परहि सब आशा कहूँ कहूँ वृष्टि सारदी थोरी गो एक पाप भगत जिमि तोरी। बिना बादलों के निर्मल आकाश ऐसे शोभा हो रहा है जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित हो रही है। कहीं कहीं विरले ही स्थान में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है जैसे कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हर्ष तज नगर तापस बनिक बिकारी जिमि हरि भक्ति पाई श्रम तजहि आश्रम ही चारी लखन सिया रामचंद्र की जय। शरद ऋतु पाकर राजा तपस्वी व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय तब व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले। जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रम को त्याग देते हैं। सुखिमी नहीं जे नीरि अगाधा जिमि हरि शरण एकं बाधा फूले कमल सोहर कैसा निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियाँ था जल में हैं वे सुखी हैं जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमल के फूलने से तालाब कैसे शोभा दे रहे हैं जैसे निर्गुण सगुण होने पर सुशोभित होते हैं। गुंजद मधुकर मुकर अनुपा सुंदर खगर पुराना रूपा चक्रवागमन दुख निस्पेखी जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। भौरे अनुपम शब्द करके गुंजार कर रहे हैं तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देखकर चकवे मन में वैसे ही दुखी हो रहे हैं जैसे दूसरों की संपत्ति देखकर दुष्ट होते हैं। चातक रटत शारदियो ही जिमि शुक्लहीन शंकर द्रोही शारद तब निधि शशि अपहरही संत दरस जिमि पातक डरही। पपीहा रट लगाए हैं उसको बड़ी प्यास है जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता सुख के लिए झिझता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखे इंदु चकोर समुदायी चित वही जिमि हरिजन हरि पाई मसक दंस बीते हिमत्राता त्रासा जिमि दुज द्रोह की गुलनासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकटकी लगाए हैं जैसे भक्त भगवान को पाकर उनके निर्निमेष नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जोड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए जैसे ब्राह्मणों के साथ वैर करने से कुल का नाश होता है। भूमि जीव संकुल रहे गए शरद ऋतु पाई सदगुरु मिले जाहित में संशय भ्रम समुदाय लखन सिया रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव कौशल किशोर की जय। बाबा विश्वनाथ की जय। माई अन्नपूर्णा की जय। श्री कागभूषुंडी महाराज की जय। हर हर महादेव।